दोस्तों क्या आपके मोबाइल स्पीकर पे काफ़ी कम साउंड सुनाई दे रहा है या फिर एक साइड पे ज़्यादा, एक साइड पे कम साउंड सुनाई दे रहा है, इस तरह का प्रॉब्लम हो रहा है। तो आज मैं आपको ये सारा कुछ का एक ही सॉल्यूशन बताऊँगा। बस आपको सेटिंग के अंदर जाके शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी पे क्लिक करना है। देन फिर से एक्सेसिबिलिटी पे जाना है। उसके बाद ऑडियो एडजस्टमेंट पे क्लिक करने के बाद तो पहले मोनो ऑडियो को यहाँ से ऑन कर दीजिए। उसके बाद कोई भी गाना प्ले करके आप अपने साउंड को लेफ्ट या राइट पे एडजस्ट कर सकते हैं। जिस साइड पे लेके जाओगे उस साइड पे कम साउंड सुनाई देगा। इस हिसाब से आप इसको सेट कर पाओगे जिससे फ़ोन का दोनों साइड का स्पीकर साउंड बैलेंस में आ जाएगा।